एक अकेली बत्तख ने एक पुरानी रुकी हुई ट्रेन में अपना घोंसला बनाया। कुछ ही दिनों में उसके अंडों से नन्हे बच्चे निकल आए। हर रोज वो दाना लाने जाती और शाम को बच्चों के पास लौट आती। एक दिन जब वो दाना लेने गई, अचानक वो पुरानी ट्रेन चल पड़ी और नन्हे बच्चे ट्रेन के साथ दूर निकल गए। बत्तख जब लौटी तो ट्रेन वहां नहीं थी। वो इधर उधर दौड़ी, बच्चों को आवाज लगाती रही। तभी आसमान में एक बाज मंडराया और बोला, तेरे बच्चे अब मेरे हो चुके हैं। ये सुनकर बत्तख जमीन पर बैठ गई और माँ की बेबसी में फूट फूट कर रोने लगी। अब उसके पास ना बच्चे थे, ना घोंसला, सिर्फ यादें और खामोशी।